सरहद इंसानों के लिए सोचो तुमने और मैंने क्या पाया इंसान होके। पंछी नदियाँ पवन के झोंके, कोई सरहद ना। सुबह का मॉर्निंग है, सभी घूम रहे हैं, टहल रहे हैं, वॉक कर रहे हैं। देख सकते हैं ये गाँव का नज़ारा, छोटी छोटी दिनचर्या। और यहाँ सामने जंगल है, तो आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा कैसा है। सुबह का शांत माहौल, कोयल अपने आप बोल रही है। सुबह सुबह मस्त ठंडा ठंडा हवा चल रही है और ताजी ताजी शुद्ध हवा। हमें कूलर की आवश्यकता, ना किसी चीज़ की आवश्यकता।